पानी कहाँ? मुझे ले लो। अरे वीडियो बना रही हूँ। हाय बोलो। हम कहाँ आए हैं प्रियंका? हम आसाम की वादियों में आए हैं। बहुत ही अच्छी जगह है यहाँ पे, बहुत बड़ा टी गार्डन है। थोड़ी देर पहले प्रियंका कह रही थी कि ना इसको ना बुखार है, इसको बुखार है कह रही थी। देखो इसका चेहरा देख के लग रहा है आपको? मैंने इसका मुंह ठीक कर दिया है। चेहरा देख के नहीं लगेगा। मैंने इसका मुंह ठीक कर दिया। अच्छा ठीक है। Akansha, Hi, she's busy with her phone. because I have good subscribers, which I don't share. रिकॉर्ड भी नहीं कर पाए। चक धूम धूम चक धूम। कुछ भी कह लो। चेहरे में तेरे खुद को मैं ढूंढूं, आँखों के दरमियान तू अब है इस तरह, तो वो को भी जगह आ मिले। अच्छा आ मिले की बारिश, ये बारिश का पानी, ये पानी ये मिलने की ख्वाहिश, ये ख्वाहिश पुरानी वो पूरी तुझी से, ये कहानी। बाय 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 बाय। बस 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 बस। हाँ, सुसाइड करने का इरादा है इसका। गाइस इतनी ब्यूटीफुल जगह है ये, मन करता है यहीं पे बैठे रहे हम लोग। Where is Priyanka babes? आज के मेन्यू में क्या क्या है जरा दिखाओ तो। प्रियंका क्यों नहीं आ रही? आ गई है ये, अपना वेज नहीं तोड़ेगी, शपथ ले रखी है इसने। नहीं तो हाँ, ये देख रही है और एक दिन हमको चढ़ा के खिलाने वाली है। ये देखो आकांक्षा अकेली खाएगी ये सब। अब शर्माओ भी मत, बोल दो। बहुत अच्छा, बारिश आ रही है, कोई बात नहीं।